आज हम लोग सीखेंगे नेचर एंड पर्पस ऑफ बिजनेस, राइट। बिजनेस का डेफिनेशन, बिजनेस का पर्पस, बिजनेस का कैरेक्टरिस्टिक्स हम लोग सीखेंगे। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे ह्यूमन एक्टिविटीज के कितने टाइप्स होते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले है ह्यूमन एक्टिविटीज का टाइप्स। ह्यूमन एक्टिविटीज टू टाइप्स का होता है, एक होता है इकोनॉमिक, एक होता है नॉन इकोनॉमिक। इकोनॉमिक एक्टिविटी का मतलब क्या है? इकोनॉमिक एक्टिविटी का मतलब क्या है? रेफर्स टू ऑल दोज ह्यूमन एक्टिविटीज व्हिच आर अंडरटेकन टू अर्न अ लिविंग एंड हियर बाय सेटिस्फाई ह्यूमन वांट्स, राइट। तो जितने भी ह्यूमन एक्टिविटीज हैं कि लिविंग अर्न करने के लिए किया जाता है और उससे ह्यूमन बींग्स का वांट का सेटिस्फैक्शन भी होता है, मतलब पैसों के लिए काम करना और उस काम से ह्यूमन वांट्स का सेटिस्फैक्शन अगर हो, उसी को हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटीज कहते हैं। ऑल दोज एक्टिविटीज व्हिच कैन सेटिस्फाई ह्यूमन वांट्स एंड इन एक्सचेंज ऑफ दोज एक्टिविटीज इफ मनी कैन बी अर्न्ड, देन दोज एक्टिविटीज आर कॉल्ड इकोनॉमिक एक्टिविटीज, राइट। इसका मेन ऑब्जेक्टिव है, द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस एक्टिविटीज इज टू अर्न इनकम एंड क्रिएट वेल्थ। तो ये जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? इकोनॉमिक एक्टिविटीज का मेन ऑब्जेक्टिव है इनकम अर्न करना और वेल्थ क्रिएट करना। तो जिस एक्टिविटी से इनकम आता है, इनकम अर्न हो सकता है या फिर वेल्थ का क्रिएशन होता है, उसी को हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटीज कहते हैं। नेक्स्ट है इकोनॉमिक एक्टिविटीज आर कंसर्न्ड विद द प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन एंड एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज में क्या होता है? इकोनॉमिक एक्टिविटीज में प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन एंड एक्सचेंज होता है गुड्स एंड सर्विसेज का, क्योंकि इसी एक्टिविटीज से, प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन और एक्सचेंज के हेल्प से ही वांट का सेटिस्फाई होता है ह्यूमन बींग्स का, और इन एक्सचेंज ऑफ दैट इनकम अर्न होता है, पैसा मिलता है, वेल्थ क्रिएशन होता है, राइट। तो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या है? नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी का मतलब है आर अंडरटेकन टू सेटिस्फाई सोशल, रिलीजियस, कल्चरल एंड सेंटिमेंटल रिक्वायरमेंट्स। तो ये पैसों के लिए नहीं किया जाता है, ये सोशल सेटिस्फैक्शन, रिलीजियस सेटिस्फैक्शन, कल्चरल सेटिस्फैक्शन या फिर सेंटिमेंटल रिक्वायरमेंट के लिए किया जाता है, ठीक है ना। सपोज इसका हम लोग अगर एग्जांपल देखना चाहें नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी का, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी का एग्जांपल हो सकता है सपोज वर्शिप, ठीक है ना, वर्शिप, फिर नर्सिंग करना, अगर खाना बनाना हो, कुकिंग, तो वो भी इकोनॉमिक मतलब नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी में आता है। लेकिन इसमें एक ट्विस्ट है, अगर ये नर्सिंग जो है इसके बदले में अगर सैलरी मिलता है, नर्स को अगर सैलरी मिलता है, यानी कि नर्स अगर किसी हॉस्पिटल में काम करती है, ठीक है ना, तो उस काम के लिए नर्स को जो है उनको सैलरी मिलता है, अगर वो हॉस्पिटल में काम करे तब, तो उसको हम लोग नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं कह सकते, उसको हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी कहेंगे। लेकिन ऑन द अदर साइड, अगर नर्स हॉस्पिटल में काम ना करके, सपोज वो अपने मदर की देखभाल करती है, तो उस माँ के देखभाल के बदले में वो तो सैलरी, उनको तो सैलरी नहीं मिलेगा, ठीक है ना, क्योंकि वो तो माँ है, उनको तो मतलब उसके बदले में तो उनको सैलरी नहीं मिलेगा। तो अगर नर्स जो है अपने माँ का देखभाल करने के लिए काम करती है, मतलब माँ का नर्सिंग करती है, तो उसको हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं बोल पाएंगे। उसको हम लोग क्या बोलेंगे? उसको हम लोग बोलेंगे नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। तो ये देखिए, एक ही काम के लिए, ठीक है ना, नर्सिंग का दो मतलब फेजेस है, नर्सिंग दो फेज में हो सकता है। नर्सिंग अगर हॉस्पिटल में काम करे, उसके बदले में सैलरी मिले, तो उसको, उसी नर्सिंग को हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी बोलेंगे, राइट। लेकिन अगर वो नर्स अपनी मां का देखभाल करे, जो कि जिसके लिए कि उनको सैलरी नहीं मिलेगा,
राइट? तो उसी नर्सिंग एक्टिविटी को हम लोग नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी कहेंगे, क्योंकि इसके बदले में उनको पैसा नहीं मिल रहा है, उनको सैलरी नहीं मिल रहा है, जिससे कि वो अपना लिविंग अर्न नहीं कर सकती, राइट? तो सेम एक्टिविटी कैन बी रिगार्डेड एज इकोनॉमिक एज वेल एज नॉन इकोनॉमिक, जैसा कि हमने नर्सिंग के केस में देखा कि अगर पैसा मिलता है तो इकोनॉमिक, अगर पैसा नहीं मिलता है तो नॉन इकोनॉमिक, राइट? नेक्स्ट है इकोनॉमिक एक्टिविटी का टाइप्स। इकोनॉमिक एक्टिविटी का टाइप्स होता है, पहला है बिजनेस, दूसरा है प्रोफेशन और तीसरा है एम्प्लॉयमेंट। ठीक है ना? ये सारे इकोनॉमिक एक्टिविटीज हैं, क्योंकि इन सारों से मतलब फ्रॉम ऑल ऑफ दीज वी कैन अर्न मनी। बिजनेस का मतलब क्या है? बिजनेस रेफर्स टू एन ऑक्यूपेशन in which people regularly engage in activities related to purchase, production and or sale of goods and services with a view of earning profits। तो जो भी काम रेगुलर बेसिस पे होता है, ठीक है ना, जो भी काम रेगुलर बेसिस पे होता है और वो परचेज, प्रोडक्शन या फिर सेल से रिलेटेड है गुड्स एंड सर्विसेज का, उसको हम लोग बिजनेस कहते हैं। और ये पूरा एक्टिविटी किसके लिए किया जाता है? ये पूरा एक्टिविटी प्रॉफिट अर्निंग करने के लिए किया जाता है, विथ ए व्यू ऑफ अर्निंग प्रॉफिट्स। तो अगर कोई भी काम रेगुलरली किया जाए और उसमें परचेज हो या फिर प्रोडक्शन या फिर सेल ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज हो जिससे कि प्रॉफिट अर्न हो, उसको हम लोग बिजनेस एक्टिविटी बोलते हैं। ये हुआ पहला इकोनॉमिक एक्टिविटी। इस वीडियो में हम लोग बिजनेस का मतलब ही देखेंगे, ठीक है ना? नेक्स्ट वीडियो में हम लोग प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट का मतलब देखेंगे। ऑल द ऑर्गेनाइजेशंस व्हिच कैरी ऑन बिजनेस एक्टिविटीज आर कॉल्ड बिजनेस एंटरप्राइजेस और बिजनेस फर्म्स। तो जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि बिजनेस एक्टिविटीज करते हैं, उन ऑर्गेनाइजेशंस को हम लोग बीएसटी की भाषा में या फिर कॉमर्स के भाषा में हम लोग बिजनेस एंटरप्राइजेस या फिर बिजनेस फर्म्स बोलते हैं, राइट? एंड द पर्सन्स हु एंगेज इन द बिजनेस आर कॉल्ड बिजनेसमैन। और जो लोग बिजनेस से एंगेज होते हैं, जो लोग बिजनेस करते हैं, उनको हम लोग बिजनेसमैन बोलते हैं, राइट? उनको बिजनेसमैन बोला जाता है। ये डेफिनेशन भी याद रखिएगा कि बिजनेस एंटरप्राइज का मतलब क्या है और बिजनेसमैन का मतलब क्या है, राइट? अब बिजनेस का कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं, ठीक है ना? एक्टिविटी तो हम लोग ने देख लिया, अब इसका कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं। इसका 6 कैरेक्टरिस्टिक्स है। पहला है इकोनॉमिक एक्टिविटी है बिजनेस, दूसरा है प्रोडक्शन एंड प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज होता है बिजनेस में, तीसरा है सेल या फिर एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, चौथा है डीलिंग इन गुड्स एंड सर्विसेज ऑन ए रेगुलर बेसिस, पांचवा है प्रॉफिट अर्निंग करना और लास्ट है रिस्क एंड अनसर्टेनिटी। तो इकोनॉमिक एक्टिविटी क्यों कहा जाता है बिजनेस को? बिजनेस को इकोनॉमिक एक्टिविटी इसलिए कहा जाता है क्योंकि हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी का डेफिनेशन में देखे थे कि इकोनॉमिक एक्टिविटी वो एक्टिविटी है जिससे कि अर्निंग होता है, ठीक है ना? जिससे कि अर्निंग होता है और जिससे पीपल का वांट सेटिस्फैक्शन होता है, ठीक है ना? पीपल का वांट सेटिस्फैक्शन होता है, उसी को हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी मानते हैं। तो बिजनेस से तो क्या होता है? बिजनेस से गुड्स एंड सर्विसेज का सेल होता है। हम लोग दुकान में कुछ खरीदने जाते हैं तो किसी पर्पज से जाते हैं, हम लोग के रिक्वायरमेंट्स फुलफिल करने के लिए जाते हैं। तो जो हमारे रिक्वायरमेंट्स है वही हमारे वांट्स है। तो हम वांट सेटिस्फैक्शन के लिए, हमारा रिक्वायरमेंट के लिए हम बिजनेस मतलब दुकान में जाते हैं, राइट? वांट सेटिस्फैक्शन के लिए दुकान में जाते हैं। तो बिजनेस, इसीलिए दुकान को बिजनेस कह सकते हैं क्योंकि वहां पे जो चीज मिलता है या फिर हम जिस पर्पस से जाते हैं वो पर्पस हमारा सॉल्व हो जाता है, जो कि है वांट सेटिस्फैक्शन करना। और बदले में हम पैसा भी देते हैं, कोई चीज खरीद के लाते हैं तो उसके बदले में शॉपकीपर को पैसा भी देते हैं, तो बिजनेस का अर्निंग भी होता है, राइट? तो बिजनेस को इकोनॉमिक एक्टिविटी इसलिए कहा जाता है क्योंकि इकोनॉमिक एक्टिविटी का 2 मेन कैरेक्टरिस्टिक्स जो है, दैट इज अर्निंग एंड वांट्स, ये दोनों प्रेजेंट है बिजनेस में। क्लियर? नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है?
प्रोडक्शन और प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। तो बिजनेस का दूसरा कैरेक्टरिस्टिक है कि प्रोडक्शन या फिर प्रोक्योरमेंट होना चाहिए। मतलब जो चीज हम खरीदते हैं वो कहीं ना कहीं पे मैन्युफैक्चर होता है। तो अगर दुकानदार खुद से मैन्युफैक्चर करके ही सेल करे तो क्या हो जाएगा, प्रोडक्शन हो गया फिर। लेकिन ये कंपलसरी नहीं है कि दुकानदार जो भी बेचता है वो मैन्युफैक्चर ही किया गया हो। वो तो खरीद के भी ला सकता है, रीसेल भी तो कर सकता है, कहीं से खरीद के भी हमको बेच सकता है। तो अगर कहीं से खरीद के बेचेगा तो क्या हो जाएगा, प्रोक्योरमेंट हो जाएगा। ठीक है ना। तो जिस गुड्स एंड सर्विसेज से हमारा वांट सेटिस्फैक्शन होता है, जिस गुड्स एंड सर्विसेज से बिजनेस चलता है, जिस गुड्स एंड सर्विसेज को बेच के बिजनेस को प्रॉफिट अर्न होता है, वो गुड्स एंड सर्विसेज या तो मैन्युफैक्चर हो सकता है या फिर प्रोक्योर हो सकता है। राइट। तो दूसरा कैरेक्टरिस्टिक हुआ कि प्रोडक्शन या फिर प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, सेल्स या फिर एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। सेल करना या फिर एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। तो जो प्रोडक्शन यहां पे हुआ या फिर जो भी प्रोक्योरमेंट यहां पे हुआ उसका तो सेल्स भी करना है, तभी तो वांट सेटिस्फैक्शन होगा, तभी तो बिजनेस को प्रॉफिट अर्न होगा, बिजनेस का रेवेन्यू जनरेट होगा। तो तीसरा कैरेक्टरिस्टिक आ गया सेल्स या फिर एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। जो चीज प्रोडक्शन हुआ, एनीथिंग विच इज बीइंग प्रोड्यूस्ड, व्हेन इट इज बीइंग सोल्ड और एक्सचेंज्ड विद फॉर द एक्सचेंज ऑफ मनी और या फिर इन द एक्सचेंज ऑफ मनी, तो उसको हम लोग बिजनेस का कैरेक्टरिस्टिक्स में इंक्लूड करते हैं। तो बिजनेस का थर्ड कैरेक्टरिस्टिक हुआ कि जो भी चीज खरीदा गया है या फिर प्रोक्योर किया गया है उसका सेल होना। राइट। फोर्थ केस क्या है, फोर्थ केस है डीलिंग इन गुड्स एंड सर्विसेज ऑन रेगुलर बेसिस। रेगुलरली गुड्स एंड सर्विसेज का जो है वो परचेज और सेल करना है। कभी कभार करने से उसको हम लोग बिजनेस नहीं बोल सकते। जैसा कि सपोज आप अभी क्लास 11th में हैं, राइट। क्लास 11th का बीएसटी बुक्स पढ़ रहे हैं, किसी भी राइटर का हो, किसी भी पब्लिशिंग हाउस का होगा, आप बीएसटी पढ़ रहे हैं। जब आपका क्लास 11th ओवर हो जाएगा, 12th ओवर हो जाएगा, कॉलेज भी ओवर हो जाएगा, तो आप क्या करेंगे, इसको सेल कर सकते हैं या फिर किसी को दे भी सकते हैं। ठीक है ना। लेकिन क्या आप इस काम को रेगुलरली करेंगे? क्या आप रेगुलरली किसी को सेल कर सकते हैं, किसी को दे सकते हैं? नहीं। आपके यूज हो जाने के बाद अगर वो आपको नहीं लगता है इन फ्यूचर में, तभी आप उसको एक्सचेंज कर सकते हैं या फिर दे सकते हैं, सेल कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन इस एक्टिविटी को हम लोग बिजनेस नहीं बोल सकते, क्योंकि ये कभी कभार होता है, जब दरकार पड़ता है, जब जरूरत पड़ता है, व्हेन देयर इज अ रिक्वायरमेंट, तब होता है। राइट। लेकिन बिजनेस क्या है, बिजनेस इस काम को रेगुलरली करता है। लेकिन बिजनेस क्या करता है, बिजनेस इस काम को रेगुलरली करता है। जो दुकानदार है वो रेगुलर मार्केट जाता है क्योंकि उसको स्टॉक मेंटेन करना पड़ता है, क्योंकि उसको रेगुलरली जो है सेल्स करना पड़ता है। तो सेल्स करने के लिए आइटम का स्टॉक भी तो होना जरूरी है, और आइटम का स्टॉक कब होगा, जब वो मार्केट से प्रोक्योर किया जाएगा। तो बिजनेस में परचेज सेल ये रेगुलर है, ये रेगुलर बेसिस में चलता रहता है, ये कभी कभार नहीं होता है। इसीलिए बिजनेस दूसरे एक्टिविटी से अलग है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट है प्रॉफिट अर्निंग। बिजनेस प्रॉफिट अर्निंग के लिए चलता है। बिजनेस में प्रॉफिट अर्निंग का एक बहुत ही बड़ा रोल है। ठीक है ना। मैं नेक्स्ट वीडियो में ये लेके आऊंगा प्रॉफिट अर्निंग क्यों बिजनेस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मतलब कैरेक्टरिस्टिक है। बिना प्रॉफिट का क्यों बिजनेस नहीं चल सकता, इसका मैं एक डिटेल्ड वीडियो लेकर आऊंगा अपकमिंग में। राइट। तो प्रॉफिट अर्निंग बिजनेस को इसीलिए एसेंशियल है क्योंकि बिना प्रॉफिट का तो बिजनेस चल नहीं सकता। अगर बिजनेस प्रॉफिट नहीं करेगा तो वो बिजनेस ही नहीं कहा जाएगा। वो क्या बन जाएगा फिर, वो चैरिटी बन जाएगा, जिसमें फ्री में भी चीज को दे सकते हैं या फिर
कम पैसे में भी दे सकते हैं, वो चैरिटी बन जाएगा या फिर डोनेशन बन जाएगा, राइट। तो बिजनेस में प्रॉफिट अर्निंग कंपलसरी है। अगर प्रॉफिट अर्निंग नहीं होगा तो बिजनेस सस्टेन नहीं कर पाएगा, बिजनेस सस्टेन नहीं कर पाएगा, बिजनेस चलेगा नहीं। कब तक घर से पैसा लगाएंगे? अगर प्रॉफिट नहीं हुआ तो बिजनेस को एक्सपैंड कैसे करेंगे? तो कैपिटल को बढ़ाने के लिए भी प्रॉफिट का बहुत एसेंशियल है। अगर बिजनेस में कैपिटल नहीं बढ़ेगा तो बिजनेस का एक्सपेंशन नहीं होगा, और बिजनेस में जो आइटम सेल होता है उसका भी तो मार्केट प्राइस बढ़ता है। अभी अगर कोई कंपनी सपोज 30,000 का कोई फोन बेचता है, राइट, दुकान में आपके लोकेलिटी में, तो उसको खरीदने के लिए उसको सपोज 15,000 तो खर्चा करना पड़ेगा, जिससे वो मार्केट से 15,000 में फोन खरीद के लाएगा, तभी तो वो आपको 20,000 में बेच पाएगा। ये सपोज हो गया 2021 का सिनेरियो। तो 2021 में ऐसा हुआ। 2022 में ऐसा भी तो हो सकता है कि उस फोन का प्राइस बढ़ के 25,000 हो गया हो। तो 25,000 अगर उसका सेल प्राइस है तो उसका कॉस्ट प्राइस भी तो बढ़ना चाहिए, क्योंकि जिस पार्ट से, जिस कंपोनेंट से फोन बनता है उसका भी तो कॉस्ट बढ़ता है, फोन का जो पार्ट्स है उसका भी तो कॉस्ट बढ़ता है। तो वो 18,000 हो सकता है। तो 15 में खरीद के अगर 20 में बेचना है 2020 में, तो हो सकता है 2023 में, 2023 में उसी फोन को प्रोक्योर करने के लिए बिजनेस को 18,000 रुपया खर्चा करना पड़े। तो ये जो 3,000 रुपया हुआ, 15 से 18 गया, 3,000 रुपया का जो इंक्रीजमेंट हुआ, ये 3,000 रुपया कैसे आएगा? अगर 3,000 रुपया का कैपिटल इन्वेस्टमेंट बढ़ा तब। और कैपिटल इन्वेस्टमेंट कब बढ़ेगा? जब बिजनेस प्रॉफिट करेगा, क्योंकि प्रॉफिट को री इन्वेस्ट करके फिर तो बिजनेस बढ़ता है। पूरा बिजनेस का होल लाइफ, थ्रू आउट द लाइफ ऑफ द बिजनेस, प्रोप्राइटर जो है वो तो कैपिटल इन्वेस्ट नहीं कर सकता, उसका तक लिमिटेशन है, राइट। तो ये हुआ प्रॉफिट अर्निंग का मतलब। और लास्ट पॉइंट है रिस्क एंड अनसर्टेनिटी। बिजनेस में प्रॉफिट का रिस्क हो सकता है, ठीक है ना, प्रॉफिट आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, प्रॉफिट का रिस्क हो सकता है। बिजनेस में जो आइटम्स है उसका टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस भी बदल सकता है, मतलब मार्केट कंडीशन भी चेंज हो सकता है, ठीक है ना। ऐसा भी हो सकता है कोई बिजनेस से परचेस करके ले गया कोई भी आइटम, ठीक है ना, क्रेडिट में, क्योंकि बिजनेस क्रेडिट सेल करता है, आपको मालूम है। तो क्रेडिट में कोई भी परचेस करके ले गया, हो सकता है वो पैसा पेमेंट ना कर पाए, जिसको हम लोग अकाउंट्स में बैड डेब्ट कहते हैं, ये भी तो हो सकता है, ठीक है ना। तो अभी तो हम लोग को 3 मतलब रिस्क हम लोग अभी देख सकते हैं। पहला तो प्रॉफिट का रिस्क है, दूसरा है टेस्ट एंड प्रेफरेंस के कारण, इसको हम लोग मार्केट कंडीशंस बोल सकते हैं, चेंज इन मार्केट कंडीशंस, राइट। तो मार्केट कंडीशंस का चेंज बोल सकते हैं, ये भी एक रिस्क है। और कोई भी रिस्क हो सकता है, हम लोग इसको अदर बोल के भी कंसीडर कर सकते हैं। ये जो बैड डेब्ट का चीज मैंने बताया ना आपको, इसको हम लोग अदर रिस्क भी बोल सकते हैं, ठीक है ना, अदर्स रिस्क भी बोल सकते हैं। तो बिजनेस में रिस्क एक बहुत बड़ा फैक्टर है, बिना रिस्क का बिजनेस नहीं होता है। तो ये तो हुआ 6 पॉइंट्स, 6 कैरेक्टरिस्टिक्स बिजनेस का। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी लर्निंग, ऑल द बेस्ट।